अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हमाद और आप देख रहे हैं साइंस टेबल। आज हम बात करेंगे सोलर सिस्टम के बारे में और आपको वो साउंड भी सुनाएंगे जो नासा ने रिकॉर्ड की हैं। मगर इससे पहले सोलर सिस्टम और उसके प्लैनेट्स का मुख्तसर तारफ़। सोलर सिस्टम एक ऐसा सिस्टम है जिसमें मुख्तलिफ प्लैनेट्स ग्रेविटी की वजह से सन के गिर्द रिवॉल्व कर रहे हैं। सबसे पहले हम सन का बताएंगे। सन एक सितारा है जो लाइट और हीट देता है। इसमें गैसेस की वजह से फ्यूजन रिएक्शन हो रहे हैं। इसमें मुख्तलिफ़ किस्म की रेडिएशन निकल रही हैं। इसका टम्परेचर तकरीबन 5505 डिग्री सेंटीग्रेड है। हमारे सोलर सिस्टम का फर्स्ट प्लैनेट मरकरी है और ये सूरज के बहुत नज़दीक है। इसका कोई मून नहीं है। ये सन के गिर्द अपनी रेवोल्यूशन 88 डेज़ में कंप्लीट करता है। इसका टम्परेचर 450 डिग्री सेंटीग्रेड है और इसका रेडियस 2439 किलोमीटर है। सोलर सिस्टम का नेक्स्ट प्लैनेट वीनस है। ये बहुत गर्म प्लैनेट है। इसके गर्म होने की वजह बेसिकली इसका एटमॉस्फेयर बहुत थिक है जो सन की हीट को ट्रैप कर लेता है, और ये एक ऐसा प्लैनेट है जो कि क्लॉकवाइज रोटेट कर रहा है। इसका कोई मून नहीं है। ये अपनी रेवोल्यूशन सन के गिर्द 224 डेज़ में कंप्लीट करता है और यह प्लैनेट हमारी अर्थ से चाँद के बाद ज़्यादा शार्प नज़र आने वाला प्लैनेट है। इसका रेडियस 60551 किलोमीटर है। नेक्स्ट प्लैनेट अर्थ है और ये तीसरा प्लैनेट हमारे सोलर सिस्टम का है। इसे होम प्लैनेट भी कहा जाता है। यहाँ ज़िंदगी पाई जाती है। यहाँ हवा, पानी और रोशनी मौजूद है जिसमें जानदार आसानी से रह सकते हैं। यह अपना रेवोल्यूशन सन के गिर्द 365 डेज़ में कंप्लीट करता है। इसका रेडियस 6371 किलोमीटर है। सोलर सिस्टम का फोर्थ प्लैनेट मार्स है और इसे रेड प्लैनेट भी कहा जाता है। इसका सरफेस अर्थ जैसा है। इसमें डेजर्ट्स, माउंटेन भी हैं। इसके मून 2 हैं। यह अपना रेवोल्यूशन सन के गिर्द 687 डेज़ में कंप्लीट करता है। इसका रेडियस 3389 किलोमीटर है। नासा ने मुख्तलिफ रोबोट्स भेजे हुए हैं जो कि इसका डेटा कलेक्ट कर रहे हैं और नासा को भेज रहे हैं और साइंटिस्ट इस पर काम कर रहे हैं। शायद मुस्तकबिल में इंसान इस प्लैनेट पर आबाद हो जाए। सोलर सिस्टम का फिफ्थ प्लैनेट जुपिटर है। ये हमारे सोलर सिस्टम का बिगेस्ट प्लैनेट है। ये गैसेस से बना हुआ है। यहाँ तूफ़ान बहुत आते हैं और इस प्लैनेट के ऊपर एक रेड स्पॉट है जो बहुत बड़ा तूफ़ान है जो 150 साल से आया हुआ है। इसके मून 79 है। ये अपना रेवोल्यूशन सन के गिर्द 11 ईयर में कंप्लीट करता है। इसका रेडियस तकरीबन 69911 किलोमीटर है। हमारे सोलर सिस्टम का सिक्स प्लैनेट सैचरन है। इसके इर्द गिर्द बहुत खूबसूरत रिंग बना हुआ है जो कि आइस, एस्टेरॉइड्स और डस्ट पार्टिकल से मिलकर बना हुआ है। ये ठंडा प्लैनेट है। इसके 82 मून्स हैं। ये अपना रेवोल्यूशन सन के गिर्द 29 ईयर में कंप्लीट करते हैं। इसका रेडियस तकरीबन 5823 किलोमीटर है। हमारे सोलर सिस्टम का सेवंथ प्लैनेट यूरानस है। ये हमारे सोलर सिस्टम का कोल्डेस्ट प्लैनेट है। आइस से मिलकर बना हुआ है। इसका कलर मीथेन गैस की वजह से ब्लू है। इसके 27 मून है। ये अपना रेवोल्यूशन सन के गिर्द 84 ईयर में कंप्लीट करता है। इसका रेडियस तकरीबन 25362 किलोमीटर है। और हमारे सोलर सिस्टम का एट्थ प्लैनेट नेपच्यून है। ये भी बहुत ठंडा प्लैनेट है। ये तकरीबन यूरानस जैसा है। ये अमोनिया और मीथेन गैस से मिलकर बना हुआ है। इसका कलर भी ब्लू है। इसके 14 मून है। ये अपना रेवोल्यूशन सन के गिर्द 164 ईयर में कंप्लीट करता है। इसका रेडियस 24622 किलोमीटर है। तो ये थे हमारे सोलर सिस्टम के प्लैनेट्स, और अब हम आपको नासा की रिकॉर्ड की हुई मुख्तलिफ प्लैनेट्स की और सन की साउंड सुनाएंगे।
उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। सो कीप वॉचिंग साइंस टेबल।